ये है एक किल बेड। क्या होगा स्किल बेड के बाद रोड रोड को चला दे तो क्या होगा, चलो देखते हैं। आइए देखते हैं स्किल बेड को कैसे बनाते हैं। स्किल बेड बनाने के लिए सबसे पहले इस तरह से मार्किंग करने के बाद ड्रिल की मदद से सभी में सेट करने के बाद इसमें सभी किलो को लगा दिया और हमारा किलो का बेड बन के रेडी हो चुका है। रोड रोड चलाने से पहले हमने पहले इसके ऊपर बाइक चलाई तो बाइक को कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। उसके बाद हमने इसके ऊपर कार को चढ़ाया, कार में भी कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। चलो रोड रोड को चलाते उससे पहले स्कूल जाते तो मेरी भी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप सब देख रहे रोड रोड को 2-3 बार चलाया तो स्किल बेड की क्या हालत हुई।